एकोंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार चुप्पे चुप न हो वही जे लाए रहा लगतार पुखिया पुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सहस्यान पालक हो हे ता इक न चले नाल किव सचियारा होई किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈ ਹੈ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀਅ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਹੈ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਖੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮਨ ਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ
ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने सुरत होवे मन बुद्ध है मन्ने सगल भवन की सुध है मन्ने मोह चोटा न खाए मन्ने जम कै साथ न जाए ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने मार्ग ठाक न पाए मन्ने पत्स्यों पर गुड़ जाए मन्ने मग न चले पंथ मन्ने धर्म से ती संबंध हो ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने पावे मोख द्वार हो मन्ने परवार साधार हो मन्ने तरै तारे गुरसिख मन्ने नानक पवे न भिख ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाना मन कोए पंच प्रमाण पंच प्रधान पंचे पावे दरगह मान पंचे सोह दर राजान पंचा का गुर एक ध्यान जे को कह करे विचार हो करते कह करना नाही सुमार धौल धर्म दया का पूत संतोख ताप रखिया जिन सूत जे को बुझा हो वै सचियार तबलै उपर केता भार धरती होर प्रह होर तिसते भारत लै कवन जोर जी जात रंगा के नाव सबना लिखिया बुरी कलाम एह लेखा लिख जाने कोहे लेखा लिखिया केता होए केता तान सवालिया रूप केती दात जाने कौन कूत कीता पसाओ एको कवाओ तिसते होए लख दरियाओ कुदरत कवन कहा विचार वारिया न जावा एक बार जो तुद भावै साई पलीकार तू सदा सलामत निरंकार असंख जप असंख भाओ असंख पूजा असंख तप ताओ असंख ग्रंथ मुख वेद पाठ असंख जोग मन रहै उदास असंख भगत गुण ज्ञान विचार असंख सती असंख दातार असंख सूरमोह पगसार असंख मौन लेवलाय तार कुदरत कवन कहा विचार वारिया न जावा एक वार जो तुद भावै साई पलीकार तू सदा सलामत निरंकार असंख मूर्ख अंध घोर असंख चोर हराम खोर असंख अमर कर जाहे जोर असंख गल वढ हत्या कमाहे असंख पापी पाप कर जाहे असंख कूड़े आर कूड़े फिराहे असंख मलेच्छ मल भख खाहे असंख निंदक सिर करै भार नानक नीच कहे विचार वारिया न जावै एक बार जो तुद भावै साई पलेकार तू सदा सलामत निरंकार असंख नाव असंख थाव अगम अगम असंख लो असंख कह सिर भार होए अखरी नाम अखरी सालाह अखरी ज्ञान गीत गुण गाह अखरी लिखण बोलण बाण अखरा सिर संजोग बखाण जिन लिखे तिस सिर नाहे जे फरमाए तिव ते पाहे जे ता कीता ते ता नाओ विन नावै नाही को थाओ कुदरत कवण कहा विचार वारिया न जावा एक बार जो तुद भावै साई भली कार तू सदा सलाम निरंकार ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ ਰੁਤਮਾ ਹੋ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਾਲਾਹੀ ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ ਤਾਂ ਕੇ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ
ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਗ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ। ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹਿ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹਿ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ। ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰੁ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਨ ਏਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਬਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ, ਸੁਰਗਾ ਮਚ ਪਿਆਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ, ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ, ਸੇਈ ਤੁਦਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਏ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ, ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਉ ਲੱਖ ਹੋਹ, ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ, ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼, ਇਹ ਤੁਰਾਹ ਹੈ ਪਤ ਪਵੜੀਆ, ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ, ਸੁਣ ਗੱਲਾ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ, ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ, ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ, ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ, ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ, ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ, ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ, ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ, ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ, ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ, ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ, ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ, ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ, ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਕਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ, ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ,
ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ, ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ, ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮੈਂ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ, ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ, ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ, ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ, ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ, ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ, ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਓ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
निमाणया तू माण
हरि जियो हरि जियो निमाणिया तू माण जिया चीज करे मेरा गो तेरी कुदरत को कुर्बान जिया चीज करे मेरा गोविंद तेरी कुदरत को कुर्बान हर जियो हर जियो निमाणिया तू माण हर जियो निमाणिया तू माण गई बहाड़ बंदी छोड़ निरंकार दुख तारी गई बहाड़ बंदी छोड़ निरंकार दुख तारी करम न जाना करम न जाना लोभी माया तारी करम न जाना लोभी माया तारी नाम पर भगत गोविंद का एह राखो पै
से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, बड़ा ही प्यारा शब्द, बहुत ही प्यारी धुन और बेंती का शब्द। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक एक पंक्ति अरदास बेंती, दिल की पुकार के पाछा तरस कर प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हर जियो निमाणिया तू मान, निमाणिया तू मान, जिसे कोई सत्कार नहीं देता, जिसे कोई पूछता नहीं, जिस पे तेरी नजर हो जाए उसे मान मिल जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिसे लोग देखना पसंद नहीं करते, अगर तेरी नजर हो जाए पाछा तो लोग उसे पूजने लग जाते हैं। निमाण या तू मान, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिसे नीच को कोई ना जाने, नाम जपत ओ चौकुंट माने, निमाण या तू मान। हर जियो निमाण या तू मान, निचीजियाँ चीज करे मेरा गोविंद, जिसकी कोई कीमत नहीं ना चीज है उसकी कीमत पड़ जाती है तेरी नजर हो जाए तो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरी कुदरत को कुर्बान, तेरी ताकत को कुर्बान, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हर जियो हे मेरे गुरु नानक, तू धन्य है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। निमाणिया तू मान, जो हमरी विद होती मेरे सतगुरा, साबिद तुम हर जानो आपे, हम रुलते फिरते कोई बात ना पूछता, गुर सतगुर संग कीड़े हम थापे। हर जियो निमाणिया तू मान, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये पंक्तियां तीन काल सत हैं, वाणी कह रही है, पांचवें गुरु नानक गुरु अर्जन देव जी महाराज कह रहे हैं कि मैं हे मेरे वाहे गुरु, तू निमाणों को मान देने वाला है, नितानों को तान देने वाला है,
ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੀ ਆਸਰਾ, ਤੇ ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਅਰਦਾਸ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਮਨ ਕੀ ਪੁਕਾਰ, ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਕੀ ਹਾਲਤ ਗੁਰੂ ਕੇ ਆਗੇ ਰੱਖ ਦੋ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤਰਸ ਕਰ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਪੰਕਤੀ ਮੇਂ ਬੜਾ ਗਿਆਨ ਹੈ, ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਪਿਆਰੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਪੰਕਤੀ ਮੇਂ ਗਈ ਬਹੋੜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੁਖਦਾਰੀ। ਗਈ ਬਹੋੜ, ਕਿਤਨੇ ਪਿਆਰੇ ਅਕਸ਼ਰ ਹੈ ਗਈ ਬਹੋੜ। ਕਿਸੇ ਕੀ ਆਤਮਿਕ ਅਵਸਥਾ ਗਿਰ ਜਾਏ, ਨਿਤਨੇਮ ਥਾ ਅਬ ਛੂਟ ਗਿਆ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ 12 ਵਜੇ ਕਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਥਾ, ਅਬ 4 ਵਜੇ ਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਛੂਟ ਗਿਆ ਹੈ, ਅਗਰ ਵੋ ਤਰਸ ਕਰ ਦੇ ਗਈ ਬਹੋੜ, ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਵੋ ਗਵਾਚੀ ਹੋਈ ਅਵਸਥਾ, ਵੋ ਜੋ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਕਸ਼ਣ ਮੇਂ ਵਾਪਸ ਦੇ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਵੋ ਉਸੇ ਯਾਦਾ ਦੇ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਵੋ ਚਾਹੇ ਜਿਤਨੀ ਚਾਹੇ ਦੇ ਦੇ। ਗਈ ਬਹੋੜ, ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਜੋ ਗਈ ਥੀ ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ, ਬੰਦੀ ਛੋੜ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਓਹਕਾਰ ਨੇ ਹਮੇ ਬਾਂਧ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਵੋ ਚਾਹੇ ਅਗਰ ਉਸਕੀ ਨਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਏ, ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਮੇਂ ਛੁੜਾ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਪਰ ਆਧਾਰਿਤ ਹੈ। ਗਈ ਬਹੋੜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੁਖਦਾਰੀ, ਦੁੱਖੋਂ ਮੇਂ ਦਿਲਾਸਾ ਦੇਣੇ ਵਾਲਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ, ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਤੂੰ ਗਈ ਬਹੋੜ ਹੈ, ਤੂੰ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਹੈ, ਤੂੰ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੈ, ਤੂੰ ਦੁੱਖੋਂ ਸੇ ਛੁਟਕਾਰਾ ਦੇਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਤਰਸ ਕਰ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਹਰ ਜਿਉ ਨਿਮਾਣਿਆ ਤੂੰ ਮਾਨ, ਨਿਚੀਜਿਆਂ ਚੀਜ਼ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ, ਤੇਰੀ ਕੁਦਰਤ ਕੋ ਕੁਰਬਾਨ। ਅੱਜ ਮੇਰੇ 6ਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਉਨਕਾ ਅਵਤਾਰ ਪੁਰਬ ਨਹੀਂ ਅੱਜ, ਪਰ ਅੱਜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੀਵਾਲੀ ਵੀ ਹੈ, ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਵੀ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਡਬਲ ਖੁਸ਼ੀ ਕਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਇਹ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਘਟਨਾ ਹੈ, ਦਾਸ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਸੁਣਾ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਪਰ ਰਿਪੀਟ ਸੁਣਾਨੇ ਕਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੋਤਾ ਕਿ ਨਈ ਸੰਗਤ ਬਹੁਤ ਜੁੜੀ ਹੈ, ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਕਿ ਜੋ ਹਮਾਰੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਆਗੇ, ਉਹਨੇ ਇਤਿਹਾਸ ਕਾ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਤੋ ਸ਼ੋਰਟ ਮੇਂ ਦਾਸ ਇਹ ਘਟਨਾ ਲੇਗਾ, ਔਰ ਆਜ ਕਾ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਇਤਿਹਾਸ ਕੇ ਕੁਛ ਪੰਨੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਘਟਨਾ ਤੋਂ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਹੈ, ਪਰ ਕੁਛ 2-3 ਘਟਨੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਘਟਨਾ ਹੈ, ਜੋ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੈਸੇ ਤਰਸ ਕਰਦੇ ਥੇ, ਕੈਸੇ ਬੰਧਨ ਕਾਟਤੇ ਥੇ, ਕੈਸੇ ਮਨ ਕੀ ਪਿਆਸ ਬੁਝਾਤੇ ਥੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਉਨਕੇ ਚੋਜ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, 6ਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਮੇਰੀ ਪੀਰੀ ਕੇ ਮਾਲਿਕ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਆਈਏ ਪੰਕਤੀਆਂ ਪੜ੍ਹੇ, ਫਿਰ ਕੁਛ ਝਲਕੀਆਂ ਉਨਕੇ ਜੀਵਨ ਕੀ ਅੱਜ ਸਾਂਝੀ ਕਰੇਂਗੇ। ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੈਸੇ ਬੰਧਨੋਂ ਕੋ ਕਾਟਤੇ ਥੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਕਾਟਤੇ ਹੈ ਵੀ, ਕਾਟਤੇ ਥੇ ਵੀ, ਕਾਟ ਰਹੇ ਹੈ, ਔਰ ਕਾਟਤੇ ਰਹੇਂਗੇ। ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, 6ਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਜਿਹਨੇ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਗਈ ਬਹੋੜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੁਖਦਾਰੀ। ਗਈ ਬਹੋੜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੁਖਦਾਰੀ। ਗਈ ਬਹੋੜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੁਖਦਾਰੀ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਅੱਜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਹੈ। ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਇਤਿਹਾਸ, ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇਤਿਹਾਸ ਮੇਂ ਲਿਖਾ ਹੈ ਕਿ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਪਹਾੜੀ ਰਾਜਾ ਥੇ, ਰਿਆਸਤੇ ਥੀ, ਜਹਾਂ ਉਸੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਤਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਸ਼ਡਯੰਤਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਰਾਜਾ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਸੇ ਕੈਦ ਕਰ ਲੇਤਾ ਥਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਤਿਹਾਸ ਮੇਂ ਲਿਖਾ 105 ਰਾਜਾਓਂ ਕੋ ਉਸਨੇ ਗਵਾਲੀਅਰ ਕੇ ਕਿਲੇ ਮੇਂ ਕੈਦ ਕਰ ਲਿਆ ਅਕਬਰ ਨੇ, ਕੇਵਲ ਇਸ ਡਾਊਟ ਸੇ
कि ये मेरे खिलाफ ना हो जाए। फिर हर से बोलिए धन गुरु नानक। मंत्री कान भर देते थे, वो डर कर उन्हें कैद कर लेता था। 105 राजों के रियासतों को कब्जा कर लिया और उन्हें कैद कर लिया ग्वालियर के किले में। इस किले में उसने कोई और अपराधी नहीं रखा, एक तरह की जेल थी। और 105 राजाओं पर साथ संगत जी अगर इतिहास पढ़े तो मन हिल जाता है। ऐसे ऐसे कर्ण तस्ये उन्हें बैठने नहीं दिया जाता था, खंभों से बांध कर रखा जाता था, चक्की पीसने दी जाती थी वो भी चल कर खड़े होकर, बैठ कर नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भोजन दिया जाता था उसमें रेत मिलाकर ताकि आस्ते आस्ते मर जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इतनी क्रूरता, तड़प कर राजाओं के जीवन जीने वाले आज कैदी हैं, वो भी इतनी बुरी हालत में पुकार कर रहे हैं भगवान से कि बचा, इस नरक से निकाल। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इतिहास में लिखा है जहांगीर बादशाह गया अकबर के बाद, अब 105 राजाओं में से केवल 52 राजा बचे हैं जीवित। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बाकी सबकी मृत्यु हो गई। ऐसा भोजन खाकर ऐसे ऐसी सख्त हालत में कौन जीवित रह सकता है। कई साल हो गए, उनके परिवार बिछड़ गए, कहाँ परिवार है, कौन सा राज्य, किसी को याद ही नहीं राजाओं को। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसीलिए कहते हैं वाणी में तो बार बार ताकीद है, डर के रहना चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भिखारी ते राज करावे, राजा ते भिखारी, उसकी अगर नदर उपट्ठी हो जाए ना सुल्ताना कहो कराए से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नदर अगर है तो सुल्तान बना देती है, अगर नदर उपट्ठी हो जाए, किसी गरीब की बदअसीस लग जाए, जब हम गलत काम करते हैं तो सोचते हैं राजा क्या करते हैं आखिर में, राजा का काम क्या होता है, पाप करना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दूसरों से वधिकी करनी, अब जब भुगतना पड़ रहा है अपने कर्म का तो रो रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहांगीर बादशाह आ गया, ये पुकार कर रहे हैं कि इस नरक से निकालो हे भगवान। पुकार सुनी किसने, गुरु हरगोबिंद साहब जी ने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस वक्त दीन दुनिया के मालिक मेरे गुरु हरगोबिंद साहब जी विध बनाई। इतिहासकार लिखते हैं कई बार कि हरगोबिंद साहब जी को कैद कर लिया, विचार करके देखो मेरे गुरु को कोई कैद कर सकता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बंधन काटने वाले को कौन बंधन में डाल सकता है, वो तो अपनी रजा से वहां गए राजाओं की पुकार सुनकर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। विध बनाई, मंत्रियों ने कान भर दिए। क्यों? असल में इसके पीछे कारण था, गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने अकाल तख्त बना दिया था। हरमंदिर साहब के सामने आप दर्शन करते हो ना, जिसे अकाल तख्त सब कहते हैं, ये तख्त गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने बनाया था। यहाँ पर बैठकर वो फैसले किया करते थे, अकाल का तख्त। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहांगीर घबरा गया कि ये मुझसे ऊंचा तख्त बन गया है, यहाँ पर दुनिया आने लगी अपने फैसले करवाने, ये तो मेरे खिलाफ हो जाएगा सब। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मंत्रियों ने कान भर दिए। जब मंत्रियों ने कान भरे तब भी जहांगीर नहीं माना, गुरु हरगोबिंद साहब जी पर थोड़ा विश्वास रखता था वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो जानता था कि ये कमाई वाले हैं, नहीं माना। आखिर में मंत्रियों ने एक सलाह की आपस में कि इस तरह से नहीं मानेंगे औरंगजेब, ये जहांगीर बादशाह। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो क्या किया इन्होंने, उसे कहा, किसी को पैसे दिए ज्योतिषी को, और ज्योतिषी से कहलवाया कि तुझ पे बहुत बुरा समय आने वाला है, 60-70 आने वाला है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो घबरा गया, तो क्या करूँ मैं, कहने के कोई ऊंचा कमाई वाला पीर फकीर 40 दिन तेरे लिए बैठ के नाम जपे, बंदगी करे, तो तुझ पर से मुसीबत टल जाएगी। तो उसने कहा ऐसा पीर फकीर कहाँ से मिलेगा। तो मंत्री कहने लगे, गुरु हरगोबिंद साहब जी से बड़ा पीर फकीर कौन है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहांगीर ने अपने वजीर खां को भेजा उनके पास। वजीर खां वो साध संगत जी गुरु अर्जन देव जी महाराज ने जिसका जलोदर का रोग दूर किया था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुखमणि साहब जी की बाणी ने जिसके जलोदर का रोग दूर किया था, वो जानता था कि ये गुरु नानक का नूर है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये घटना ताज ने कई समय पहले सुनाई थी, अगर ये लेने बैठ गए तो बहुत समय निकल जाएगा। ये बड़ी श्रद्धा से गया कि जहांगीर बादशाह ने आपको बुलाया है। गुरु साहब जी जाने के लिए तैयार हो गए, क्योंकि विधि तो खुद ही बनाई थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पुकार सुनी थी राजाओं की कि बचा लो पाछा, बचा लो।
तरस करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु हरगोविंद साहब जी चल पड़े, वहाँ गए। जहांगीर ने बेनती की कि मेरे लिए 40 दिन यहाँ पे रुको। मंत्रियों ने आपके लिए ग्वालियर का किला तैयार किया, वहाँ बैठ के नाम जपो 40 दिन। गुरु हरगोविंद साहब जी मुस्करा के कहने लगे, ठीक है तेरे लिए करेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। असल में तो वो गए थे राजाओं के लिए। कहते हैं कि राजा जो तड़प रहे थे, बैठने को नहीं मिला था, मरने की हालत में थे, गुरु हरगोविंद साहब जी के जैसे ही चरण पड़े, सब राजाओं के मन शांत हो गए ग्वालियर के किले में। आज वहां पे गुरुद्वारा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु साहब जी जैसे ही वहां गए, राजा का आदेश था जहांगीर का कि जो चाहिए इन्हें सब सुविधाएं मिले, तो सबसे पहले तो सब राजाओं को अच्छा अच्छा भोजन मिलने लगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। राजा बड़े प्रसन्न, सुबह शाम कीर्तन होने लगा, कड़ा प्रसाद खाने के लिए मिलने लगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। राजा बहुत प्रसन्न। समा बीतता गया, समा बीतता गया, 40 दिन के कई समा पार हो गया। ये बड़ा प्यारा और बहुत बड़ा इतिहास है, दास बहुत शॉर्ट में बता रहे कुछ बातें। संगत चिंतित हो गई कि गुरु साहब जी थोड़े समय के लिए गए थे, वापस नहीं आए। बाबा बुड्ढा जी, संगत इकट्ठी होकर बाबा बुड्ढा जी के पास गए। बाबा बुड्ढा जी ने कहते, उस वक्त पहली बार, जैसे हम प्रभात फेरी कहते हैं ना, पहली प्रभात फेरी वहां पर निकली थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पहली प्रभात फेरी बाबा बुड्ढा जी अमृतसर से संगत लेकर, निशान साहब लेकर, कीर्तन करते हुए वहां से ग्वालियर के किले पहुंची। हजारों की तादाद में संगत लेकर, ग्वालियर के किले की परिक्रमा करती थी संगत। अभी जत्थों में संगत सारी दुनिया से वहां पे आने लगी, सारे भारत देश से। ग्वालियर के किले की परिक्रमा करे और माथा टेके और शब्द गायन करे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इतिहास में लिखा है काफी ज्यादा समय बीत गया, जहांगीर भूल ही गया कि गुरु हरगोविंद साहब जी को किले में रखा है। तो जहांगीर बीमार पड़ गया, अतका बीमार, ऐसा बीमार कि डरे घबराए, रात को छाती पे आके कोई बैठ जाए घबराए चिल्लाए। सैनिक उसे बोले, देखो कौन है, दिखाई कुछ ना दिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रानियों ने देखा कि इसकी हालत खराब हो रही है, उन्होंने बुलाया किसे, साईं मियां मीर जी को। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। साईं मियां मीर, जिनसे बादशाह भी घबराता था, ऐसी ताकत, जो गुरु अर्जन देव जी महाराज को बहुत ज्यादा सत्कार करते थे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कमाई वाले पीर साईं मियां मीर वो आए, उन्हें पता चला, आ गए। जहांगीर कहते हैं, मेरी हालत ऐसी क्यों है, क्या बीमारी लगी है मुझे। कहने के, कोई बीमारी नहीं है, तेरी बहुत बड़ा पाप किया है तूने। छेवें गुरु नानक निरंकार का नूर है, खुदा का नूर है, जिन्हें तुझे ग्वालियर के किले में तूने कैद करके रखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। साईं मियां मीर कहने लगे, अपना भला चाहता है तो आज ही रिहा कर। सारी बित बनाई किसने थी, मेरे गुरु हरगोविंद साहब जी ने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहांगीर ने आदेश दिया, आज के आज छोड़ दिया जाए, पर गुरु हरगोविंद साहब जी ने जैसे ही संदेशा मिला, सब राजा रोने लग गए, चरणों में गिर पड़े। जब से आप आए हो खाने के लिए भोजन मिल रहा है, जब से आप आए सुनने के लिए कीर्तन मिल रहा है, आपके दर्शन मिल रहे हैं, हमारा जीवन स्वर्ग हो गया, आप चले जाओगे हमारा जीवन नर्क हो जाएगा, मत जाओ हमें छोड़ के। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु हरगोविंद साहब जी ने संदेशा भिजवा दिया कि हम अब जाएंगे तो अकेले नहीं जाएंगे बाहर, इन सब राजाओं को हमारे साथ मुक्त किया जाए, वरना हम बाहर नहीं जाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहांगीर बादशाह ने फिर यहाँ पर एक संदेश भिजवाया, प्रेम भरा, कहने लगे, सब राजाओं को आप मुक्त करना चाहते हो ना, तो मेरी एक शर्त है, आपका कुर्ता पकड़कर, आपका चोला पकड़कर, जो जो भी राजा आपका चोला पकड़कर बाहर निकल सकेगा एक ही समय पे, उन राजाओं को मैं छोड़ दूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहांगीर को लगा, एक कुर्ते को कितने लोग पकड़ लेंगे, 5, 10, 15। गुरु हरगोविंद साहब जी ने यहाँ पर 52 कलियों वाला कुर्ता सिलवाया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आपने फोटो देखी होगी अक्सर, ये दिखती है, आप नेट पर सर्च कर सकते हैं। 52 कलियों वाला कुर्तों का एक किनारा होता है ना, उसे कली कहते हैं। ऐसे 52 कलियों वाला कुर्ता सिलाया और एक एक राजा को एक एक कली पकड़ा दी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ग्वालियर के किले से उन्हें आजाद किया। और आज के दिन, जिसे दिवाली कहते हैं,
आज के दिन सारे राजाओं को लेकर हरमंदिर साहब पहुंचे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आज के दिन को बंदी छोड़ दिवस कहा जाता है। महापुरुष वचन करते थे कि गुरु हरगोविंद साहब जी ने केवल राजाओं को बंधन नहीं काटे, गुरु हरगोविंद साहब जी चाहे तो काम क्रोध लोभ अहंकार के बंधन, जन्म मरण के बंधन काट दें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो माता माई भागभरी के पास वहां चलकर जा सकते हैं, जो पीर बुड्ढन शाह को दर्शन देने जा सकते हैं, वो हमारे बंधन नहीं काट सकते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसलिए शब्द लिया है आज, कई बहोर बंदी छोड़ के पाछा हमारे भी बंधन काट दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आओ सब मिलकर पुकार करें, अरदास करें, बेनती करें, पाछा तर्स कर, हे गुरु हरगोविंद साहिब जी हमारे भी बंधन काट दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गई बहार बंदी छोड़ निरंकार दुखदारी, धर्म न जाना लोभी माया तारी, धर्म न जाना लोभी माया तारी, नाम पर भगत गोविंद का एह राखो पैज तुम्हारी, एह राखो पैज तुम्हारी, हर जियो
प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भाई कट्टू शाह, ये बहुत बार हरिमंदर साहब जाकर गुरु साहब जी के दर्शन करके आता है और इसने गुरु साहब जी के हुक्म से आज्ञा से सिक्खी का प्रचार किया, लोगों को अमृत वेले से जोड़ा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, नाम से जोड़ा। इसने धर्मशाल बनाई जहाँ पर लोग आकर ठहरते, ये अमृत वेले नाम जपाता, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बारामूला के इलाके में रहता था ये, कश्मीर में। जब गुरु हरगोविंद साहब जी श्रीनगर पहुंचे थे तो संगत हर जगह से कश्मीर से वहां जा रही थी, तो बहुत सारी संगत रास्ते में इसके धर्मशाल में रुकती थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये भाई कट्टू शाह जो गुरु साहब जी के हुक्म से संगत को जोड़ने का काम कर रहा था, एक दिन इसने देखा जो संगत जाती है इनके पास कुछ ना कुछ होता है गुरु साहब जी की भेंटा के लिए। एक सिख के हाथ में मटकी देखी छोटी सी कपड़े से ढके हुए, तो इसने पूछा क्या है इसमें। बात चल रही है हर जीव निमाणिया तू मान, मेरे गुरु हरगोविंद साहब जी कैसे मान दिलाते अपने भगत को। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाई कट्टू शाह जी, इसने पूछा इस मटकी में क्या है, तो सिख ने कहा कि शहद है, ये शहद मैं गुरु हरगोविंद साहब जी के लिए लेके जा रहा हूँ, बड़े प्रेम से मैंने निकाला है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो भाई कट्टू कहने लगा हे गुरु के सिखा, मुझे दमा का रोग है, खांसी बहुत हुई हुई है, वैद्य ने मुझे दवाई दी है और कहा है कि शहद के साथ खाना, मेरे पास शहद नहीं है, थोड़ी सी शहद मुझे दे दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु का सिख कहने लगा नहीं मैं नहीं दूंगा, ये गुरु हरगोविंद साहब जी के लिए लिए, मैं तुझे कैसे दे दूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाई कट्टू शाह जी ने कहा थोड़ी सी दे दे बस, मेरी खांसी रुक नहीं रही, मुझे जरूरत है बहुत इस वक्त। पर उस सिख ने वो शहद भाई कट्टू शाह जी को नहीं दी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, और आगे बढ़ गया संगत के साथ, बात आई गई हो गई। जब कुछ दिनों बाद वहां पहुंचे, सब ने अपनी भेंटा आगे रखी, इसी ने भी बड़ी प्रसन्नता से बड़ी भावना से शहद के ऊपर से मटकी के ऊपर से कपड़ा हटाया गुरु साहब जी के आगे भेंटा करने के लिए, और क्या देखता है शहद में कीड़े पड़े हुए हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कीड़ों से भरी पड़ी है शहद। हैरान हुआ, कहने लगा पाचा आज तक नहीं सुना कि शहद में कीड़े पड़े हो, शहद में कीड़ा लगता ही नहीं चाहे कितनी भी पुरानी हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इस शहद में कीड़े कैसे पड़ गए, मैं तो आपके लिए बड़ी भावना से लेके आया था कि आप खाओगे और मुझे खुशी होगी। गुरु साहब जी कहने लगे कीड़े ना भी पड़ते ना तो भी हम ना खाते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सिख ने हाथ जोड़ दिया, पाचा क्यों मुझसे क्या भूल हुई। कहने लगे जब हम मांग रहे थे तब तूने दी नहीं, अब यहाँ पर लाकर क्या कर रहा है। वो हैरान हुआ, पाचा आपने कब मांगी। कहने लगे भाई कट्टू शाह हमारा सिख हमारे हुक्म से संगत को जोड़ रहा है, सेवा कर रहा है, उसने तुझसे कुछ मांगा और तूने नहीं दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, हमारे सिख को तूने नहीं दिया हमें भी नहीं चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, हमारे सिख में हम ही वर्तते हैं, अपने सिख को कितना मान दिया साथ संगत, कितनी बड़ाई दी कि हमारे सिख में हम वर्तते हैं, अगर हमारा सिख कुछ मांग रहा है तो उसे खिलाता तो हमें मिल जाता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कितनी कमाल की बात है साथ संगत, सारी संगत के सामने भाई कट्टू शाह जी की अवस्था बता दी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि उसमें और मुझ में कोई भेद नहीं, क्यों गुरु साहब जी को हुक्म से सेवा कर रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। यहाँ पर ज्ञान भी दे दिया, ऐसी कई घटनाएं मिलती है इतिहास में, कई घटनाएं गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के समय की भी घटनाएं, कोई मक्की का साग सरों को, मक्की की रोटी और सरों का साग बनाकर लेके जा रहा था गुरु साहब जी के लिए। कुछ सिख
स्नान कर रहे थे रास्ते में नदी में, उन्हें भूख लगी थी बहुत। उन्होंने उनसे कहा, आवाज दी, क्या लेके जा रहे हो? कहने लगे, सरसों का साग, मक्के की रोटी गुरु साहब जी के लिए। कहने लगे, हमें खिला देना, बहुत भूख लगी है, एक दो दिन से कुछ नहीं खाया हुआ। गुरु साहब जी ने कहीं भेजा था, उनकी सेवा से ही आ रहे हैं, पर बहुत भूख लगी है, खिला दी। तो उसने उन्हें खिला दिया, प्यार से बोलिया धन गुरु नानक। उसने उन सिखों को खिला दिया वो जो गुरु साहब जी के लेके जा रहा था। पर उदास मन से जब गुरु साहब जी के पास पहुंचा ना, तो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज मुस्कुरा के कहने लगे, उदास मत हो, अभी तक हमारे मुंह में स्वाद है मक्के की रोटी और सरसों के साग का, जो तूने उन्हें खिलाया है। प्यार से बोलिया धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अपने सिखों को कितनी बढ़ियाई दी है कि अगर मेरा सिख खा रहा है नाम जपने वाला, तो मैं ही खा रहा हूँ। हर जियो निमाणिया तू मान। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हर जियो, हर जियो माता भागवरी से पूछे, आपकी दिवाली कब? जब गुरु हर गोविंद साहब जी के दर्शन हुए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुषों के वचन, जिस घर में 2 बजे 3 बजे 1 बजे रोशनी हो जाती है, उस घर में रोज दिवाली। भाव जो अमृत वेले उठते हैं, उस परिवार की रोज दिवाली। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दिवाली बहुत खुशियों का दिन, उस घर में नित खुशियां, जहां पर सारा परिवार अमृत वेले उठता हो, अगर एक मेंबर भी पक्का नित्यनेमी हो, वहां पर भी खुशियां आ जाती हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आनी शुरू हो जाती है, और उसके एक की वजह से एक एक करके सारा परिवार जुड़ जाता है गुरु के चरणों से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐसा समय जरूर आता है, जरूर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक मेहर करे हमारी रोज दिवाली हो जाए, हमारे हृदय में नाम का दीपक का प्रकाश हो जाए, दीवा बले अंधेरा जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। नाम का दीपक जल जाए, अज्ञान का अंधेरा भाग जाए, बुराइयों का अंधेरा खत्म हो जाएगा। गुरु नानक मेहर करे सारी संगत को बंदी छोड़ दिवस और दीपावली की लाख लाख बधाई दास की तरफ से। और एक बेनती जो दास हमेशा करता है, किसी और की दिवाली बना देना, किसी और का जितनी भी आपकी समर्थ हो किसी की मदद करके देखो। पहले पहले दिन जो प्रकरण लिया था उसमें ये पॉइंट था कि सुख कहाँ पर है, भगवान ने हमारा सुख दूसरों को सुख देने में छिपा के रखा है। दूसरे को सुख देकर देखो, जो सुख मिलेगा वो बताकर बयान नहीं किया जा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मदद करके देखो किसी की दिवाली बना कर देखो। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आओ पंक्तियां पढ़े। और समाप्ति मुझे पता नहीं।
हर जियो हर जियो तेरा शुक्र करा मैं शुक्र करा मेरे दाता तेरा शुक्र करा सारे शुक्र करा मेरे दाता तेरा शुक्र करा शुक्र करा मेरे दाता तेरा शुक्र करा शुक्र
कभी बाज बेनती चौपाई हमरी करो हाथ जन इच्छा पूर्ण हुए चित की इच्छा तो चंदन बन गए Yeah.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਪਲ ਪਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾ ਪੁਕਾਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਪਲ ਪਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾ ਪੁਕਾਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਤੇਰਾ ਹੋ ਧਨ ਧਨ ਭਾਗ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਏ ਨੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਏ ਨੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਏ ਨੇ ਧਨ ਧਨ ਭਾਗ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਏ ਨੇ ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਭਾਗਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਖੀ ਜਗਾਏ ਨੇ ਧਨ ਧਨ ਭਾਗ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਏ ਨੇ
शुक्र गुजारा पल पल गुरु जी तैनू पुकारा पुकारा शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा हाँ शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा कीता उपकार दाता जगत तिहाए के रखिया ख्याल सबदा अपना बनाए के मैं शुक्र गुजारा पल पल गुरु जी तेनू पुकारा पुकारा शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा हाँ शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा कृपा निधान गुरु जी सुन दे पुकार हो सुन दे पुकार हो सुन दे पुकार हो कृपा निधान गुरु जी सुन दे पुकार हो अपना समझ के तुसी कर दे प्यार हो के तुसी कर दे प्यार हो शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा मैं शुक्र गुजारा पल पल गुरु जी तैनू पुकारा पुकारा शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा हाँ शुक्र शुक्र तेरा शुक्र शुक्र तेरा जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। Oh.
शिव जी सदा जय गुरु जी की।